हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत ज़्यादा स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका कोई भी आईफोन नहीं ऑन हो रहा, आपने उसको ऑन ही यूज़ किया था और अब ऑन ही नहीं ऑन हो रहा है, कहने का मतलब आपने उसे चलता ही यूज़ किया था, छोड़ा था कि आपने उसे बस चार्जर पर लगाया था और ये बाद में ऑन ही नहीं हो रहा। अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का किस्सा आता है तो आपको इस फ़ोन को कैसे ऑन करना है। दोस्तों ये जो ट्रिक है आपके सभी आईफोन्स पर काम करने वाली है। ये ऐसी कोई बात नहीं है कि आपके ये जो छोटा आईफोन है तो इस पर काम करेगी, ये सारे के सारे आईफोन्स पर काम करने वाली है। एक मिनट रुकिएगा, मैं आपको आईफोन 6 प्लस या दूसरे फ़ोन्स की दिखा दूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं ये है आईफोन 6। तो आपको ये आईफोन में भी मुझे कुछ इस तरह की ही दिक्कत हुई थी, तो मैंने इसे कैसे सॉल्व किया था और वही दिक्कत मुझे अब इस आईफोन में हो रही है। ये है आईफोन 5s जो कि iOS 12.4.8 पर रन कर रहा था। अब ये ऑन नहीं हो रहा है गाइस। इसको मैं कितना भी ऑन कर लूँ, आप देख सकते हैं पावर बटन मैंने दबाया हुआ है और ये लेकिन फ़ोन नहीं ऑन हो रहा। तो इसको कैसे ऑन करना है दोस्तों, अगर आपके पास कोई कंप्यूटर या लैपटॉप है तो आप इस फ़ोन को उसके साथ अटैच करें। अगर वो कोई सिग्नल देता है, मतलब साउंड प्रोड्यूस करता है कि मेरे साथ आईफोन या कोई भी डिवाइस अटैच हुआ है, तो इसका मतलब है कि आपका फ़ोन जो है वो वर्किंग कंडीशन में है। कहना का मतलब आपका फ़ोन जो है वो चल रहा है, अंदर से कोई ख़राबी नहीं हुई है। ज़्यादातर 90% चांस ये हो जाते हैं। लेकिन अगर आपके फ़ोन का आपके पास लैपटॉप वगैरह नहीं है तो आपको करना क्या है गाइस, सिंपली दोस्तों आपको ना, अब मैं आपको ट्रिक बता दूं। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फिर उसके बाद में अगर वीडियो पसंद आएगी और आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलो बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि फ़ोन्स की हमें दिक्कत आती ही रहती है कभी ना कभी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है हमारा आईफोन 5s। तो इसको हमको कैसे ऑन करना है दोस्तों, ये मैंने जो तरीका है अपने आईफोन 6 में यूज़ किया है तो मुझे वर्क कर गया था। तो इसलिए मैंने ये जो अपने 5s में मैंने सोचा वीडियो बना लूँ कि आप पता स्टार्ट हो जाए। अगर स्टार्ट होता है या नहीं होता है तो आपके सामने ही होगा, जो भी होगा आपके सामने ही है। ओके गाइज़, तो दोस्तों आपको करना क्या है, जैसे कि आप देख सकते हैं पावर बटन में आपको मैं आवाज़ सुना रहा हूँ, पावर बटन दबा रहा हूँ। आई होप आपको आवाज़ आ रही होगी। पावर बटन मैं दबा रहा हूँ लेकिन फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं पावर बटन दबा रहा हूँ, इसको पावर बटन दबा कर रखेंगे फिर भी नहीं ऑन होगा। तो ये कैसे होगा ऑन दोस्तों, आपको सिंपली करना क्या है, होम बटन और पावर बटन दोनों इकट्ठे दबाने हैं 15 सेकेंड्स के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने अब दबा दिए हैं 1 2 3 4 5 6 7 8। और चलिए गाइस, हमें 10 सेकंड पर तक भी दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप देख सकते हैं हमारा जो आईफोन है वो ऑन हो चुका है। तो चलिए देखते हैं ये प्रॉपर बूट होगा या फिर आधा ही अटक जाएगा या फिर ऐसे ही बंद हो जाएगा। तो चलिए वेट करते हैं गाइस। आप देख सकते हैं अगर आपको ये तरीका आपका हल होगा तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर नहीं होगा तो भी कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि मैं आपको इसका भी हल ज़रूर ला कर दूँगा। तो प्लीज़ आप मुझे गाइस बताइएगा ज़रूर कि आपका फ़ोन जो है ऑन हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन कम्प्लीटली ऑन हो चुका है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है हमें इसको ऑन करने में। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपका भी फ़ोन ऑन हो गया है, अगर आपका सैमसंग, MI, ओप्पो, वीवो कोई भी फ़ोन नहीं ना ऑन हो रहा तो हमें बताइए, मैं आपको उसका सोल्यूशन ज़रूर दूंगा। आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।